ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਹਰ ਜਾਫੀ ਵਧੀਆ ਚਾਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨ ਤਿਆਰ ਨੇ ਕੌਣ ਦੇਖਦੇ ਵੀ ਪਹਿਲੀ ਰੇਡ ਦੇ ਉੱਪਰ ਜਫਾ ਲਾਵੇਗਾ ਔਰ ਕਬੱਡੀ ਦੇ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਪੰਨਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹਦਾ ਨਾਮ ਲਿਖਿਆ ਜਾਵੇਗਾ ਲਓ ਮਤਰੂਬ ਅਲੀ ਮਤਰੂਬਾ ਪਹਿਲੀ ਰੇਡ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਜਫਾ ਲਾਉਣ ਦੀ ਔਰ ਹੁਣ ਦੇਖਦਾ ਵੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਬਣੇਗੀ ਬਹੁਤ ਜਾਨਦਾਰ ਅੰਦਾਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਤਰੂਬ ਅਲੀ ਕੈਂਚੀ ਲਾ ਕੇ ਜੋ ਹੈ ਪੁਆਇੰਟ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੁੜਦਾ ਹੋਇਆ ਸਾਥੀ ਖਿਡਾਰੀ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ੀ ਦਿੰਦੇ ਹੋਏ ਔਰ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦੇ ਚਿਹਰਿਆਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਮੁਸਕਾਨ ਹੈ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਜਲਾਓ ਹੈ ਅਗਲੀ ਕਬੱਡੀ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਹੈ ਰੇਡਰ ਯਾਰੋ ਲਾਲਾ ਅਬੈਦੁੱਲਾ ਜੀ ਲੱਗਦਾ ਮੈਦਾਨਾਂ ਵਿੱਚ ਸ਼ੇਰ ਜਿਵੇਂ ਖੁੱਲਾ ਜੀ ਲਓ ਇਸ ਸਮੇਂ ਅਬੈਦੁੱਲਾ ਲਾਲਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਟੀਮ ਦਾ ਖਿਡਾਰੀ ਰੇਡ ਪਾਉਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਧਦਾ ਹੋਇਆ ਚਾਰ ਖਿਡਾਰੀ ਨੇ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਮੰਗਤ ਸਿੰਘ ਹੈ ਨਾਲ ਦੇਖਦੇ ਵੀ ਇੱਕ ਕੰਨੀ ਦੇ ਖੁਸ਼ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਬਲਵੀਰ ਸਿੰਘ ਪਾਲਾ ਤੇ ਗੁਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਲਓ ਬਲਵੀਰ ਪਾਲਾ ਲਓ ਕੋਰੀ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਜਿਹਾ ਫਰਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਹੁਣ ਦੇਖਦੇ ਵੀ ਪੁਆਇੰਟ ਜੋ ਹੈ ਇੰਡੀਆ ਜਾ ਕੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਲਓ ਬਲਵੀਰ ਸਿੰਘ ਪੂਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ ਪਾਲਾ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਦੋ ਟੌਪਰ ਖਿਡਾਰੀ ਇਸ ਸਮੇਂ ਨੰਬਰ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਜੂਝਦੇ ਹੋਏ ਔਰ ਲੱਕ ਨੂੰ ਲਪੇਟਾ ਪਿਆ ਹੋਇਆ ਕੋਈ ਮੌਕਾ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਅਬੈਦੁੱਲਾ ਲਾਲਾ ਦੇ ਬਲਵੀਰ ਪਾਲਾ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਜਫਾ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਉਂਦਾ ਹੋਇਆ ਇੱਕ ਇੱਕ ਨੰਬਰ ਡਾਕਟਰ ਸੁਖਰਨ ਚਹਿਲ ਜੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਮੈਚ ਬੜਾ ਤੇਜ਼ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਸਾਨੂੰ ਸ਼ੋਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੱਸਿਓ ਵੀ ਕੀ ਕਿਆਸ ਰਾਈ ਹੋਵੇਗੀ ਲਓ ਬਲਵੀਰ ਸਿੰਘ ਦੁੱਲਾ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਟੀਮ ਦਾ ਖਿਡਾਰੀ ਰੇਡ ਪਾਉਂਦਾ ਹੋਇਆ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸੰਭਾਵਨਾਪੂਰਨ ਜਿਵੇਂ ਆਸ ਰੱਖੀ ਜਾਂਦੀ ਸੀ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਮੈਚ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੋਈ ਹੈ ਜੇਕਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਟੀਮ ਬਿਨਾਂ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਤੋਂ ਖੇਡੀ ਤਾਂ ਮੈਚ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਕਾਂਟੇਦਾਰ ਹੋਵੇਗਾ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਕਿ ਕਿਹੜੀ ਟੀਮ ਜਿੱਤੇਗੀ ਦੇਖਣਾ ਹੈ ਔਰ ਸਾਹਮਣੇ ਦੁੱਲੇ ਦੀ ਰੇਡ ਤੇ ਅੰਕ ਹਾਸਲ ਕੀਤਾ ਮੱਖਣ ਅਲੀ ਜੀ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਕਿਹੜੀ ਟੀਮ ਜਿੱਤੇਗੀ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਦੋ ਨੰਬਰ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਇੱਕ ਨੰਬਰ ਹੈ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਭਰਿਆ ਹੋਇਆ ਖਜਾਗਰ ਖੇਡ ਸਟੇਡੀਅਮ ਇਸ ਸਮੇਂ ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਲਓ ਇਧਰੇ ਪਾਸੇ ਬਾਬਰ ਗੁੱਜਰ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਟੀਮ ਦਾ ਮੰਗਤ ਸਿੰਘ ਮੰਗੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਜਿਹਾ ਫਲਾਉਣ ਦੀ ਕੋਈ ਮੌਕਾ ਬਾਬਰ ਗੁੱਜਰ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਔਰ ਬਿਲਕੁਲ ਪਿਛਲੀ ਲਾਈਨ ਦੇ ਉੱਪਰ ਚੱਲਦਾ ਹੋਇਆ ਮੁਕਾਬਲਾ ਗੱਲ ਦੇਖਾਂਗੇ ਵੀ ਕੀ ਬਣੇਗੀ ਇਧਰੇ ਪਾਸੇ ਇਸ਼ਾਰਾ ਹੁੰਦਾ ਹੋਇਆ ਕਿ ਪੁਆਇੰਟ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਦੋ ਦੋ ਨੰਬਰ ਦੋਵੇਂ ਟੀਮਾਂ ਦੇ ਇੰਡੀਆ ਦੋ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੋ ਇੰਡੀਆ ਟੂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਟੂ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨਾਲ ਭਰਿਆ ਹੋਇਆ ਖੇਡ ਸਟੇਡੀਅਮ ਲਓ ਅਗਲੀ ਕਬੱਡੀ ਪਾਉਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਲਵਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਨੀਨਾ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਹੈ ਰੇਡ ਪਾਉਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਫਿਰ ਵੱਧਦਾ ਹੋਇਆ ਜਿਹੜੇ ਜਾਫੀ ਦੋਨੇ ਸਾਈਡਾਂ ਦੇ ਖੇਡ ਰਹੇ ਨੇ ਡਾਕਟਰ ਚਹਿਲ ਸਾਹਿਬ ਸਾਨੂੰ ਜਾਫੀਆਂ ਬਾਰੇ ਦੱਸੋ ਕਿਉਂਕਿ ਗੱਲ ਜਾਫੀਆਂ ਤੇ ਮੁੱਕਣੀ ਹੈ ਰੇਡਾ ਭਾਵੇਂ ਲੱਖ ਪੈਂਦੀ ਆ ਬਿਲਕੁਲ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜਾਨੀ ਨੇ ਹੱਥ ਪਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਨੀਨੇ ਨੂੰ ਲੇਕਿਨ ਸਾਹਮਣੇ ਦੇਖਣਾ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਨੀਨੇ ਨੂੰ ਜਾਨੀ ਸੁਨਿਆਰਾ ਨੇ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਜੱਫਾ ਲਗਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਮੱਖਣ ਅਲੀ ਜੀ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਦੋਨੋਂ ਹੀ ਟੀਮਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਜਾਫੀ ਨੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਉੱਚ ਕੋਟੀ ਦੇ ਨੇ ਭਾਰਤੀ ਜਾਫਲਾਈਨ ਬਹੁਤ ਤਜਰਬੇਕਾਰ ਮੰਨੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਪਰ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਜਾਫਲਾਈਨ ਨੇ ਜੋ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਕੁਝ ਵੀ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਲਗਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਕਿ ਮੈਚ ਕਿਸ ਕਰਵਟ ਵੱਲ ਵਧੇਗਾ ਲਓ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਘੱਟ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜੀ ਟੀਮ ਜਿੱਤੇਗੀ ਸਮੇਂ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਹੈ ਕਬੱਡੀ ਮਹਾਨ ਹੈ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਓ ਮੁਹੰਮਦ ਸ਼ਫੀਕ ਚਿਸ਼ਤੀ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੇਡ ਪਾਉਂਦਾ ਹੋਇਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਟੀਮ ਦਾ ਇੰਡੀਆ ਟੂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਥ੍ਰੀ ਬਹੁਤ ਤੇਜ਼ ਮੁਕਾਬਲਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਗੁਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਕਲਮ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਜਿਹਾ ਫਲਾਉਣ ਦੀ ਲਓ ਲੰਬੀ ਭਾਅ ਚੱਲਦੀ ਹੋਈ ਤੇ ਪੁਆਇੰਟ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖ ਰਹੇ ਵੀ ਇਸ ਸਮੇਂ ਜੁੜਦਾ ਹੋਇਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਨੰਬਰ ਦਾ ਇਜ਼ਾਫਾ ਹੁੰਦਾ ਹੋਇਆ ਲਓ ਸੁਲਤਾਨ ਸਿੰਘ ਅਗਲੀ ਕਬੱਡੀ ਪਾਉਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਅੱਡੀਆਂ ਚੁੱਕ ਜੁੱਗ ਵੇਖਦਾ ਸਾਡੇ ਡੋਲਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਨ ਹਿੱਕਾਂ ਨੇ ਵਾਂਗ ਆਕਾਸ਼ ਦੇ ਕੁੰਮੇ ਪੱਟਾਂ ਵਿੱਚ ਤੂਫਾਨ ਹੱਥ ਜਿਹੜੇ ਕੰਮ ਨੂੰ ਪਾ ਲਿਆ ਉਹਦੇ ਬਣ ਜਾਈਏ ਸੁਲਤਾਨ ਲਓ ਸੁਲਤਾਨ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਟੀਮ ਦਾ ਖਿਡਾਰੀ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਹੈ ਰੇਡ ਪਾਉਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਫਿਰ ਵੱਧਦਾ ਹੋਇਆ ਨੌਜਵਾਨ ਲਓ ਬੱਲੇ ਬੱਲੇ ਹੁੰਦੀ ਹੋਈ ਫੇਰੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਪੁਆਇੰਟ ਦੋਨਾਂ ਟੀਮਾਂ ਦੇ ਜੋ ਪੱਖ ਨੇ ਉਹ ਕਮਜ਼ੋਰ ਕੀ ਨੇ ਵੀਕ ਪੁਆਇੰਟ ਜਿਹੜੇ ਆ ਚੱਲ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਨੇ ਇਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਤਾਦਾਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਬੱਡੀ ਦੇ ਪ੍ਰੇਮੀ ਉਛਲਦੇ ਹੋਏ ਕੁੱਦਦੇ ਹੋਏ ਸੋ ਵੀਕ ਪੁਆਇੰਟਾਂ ਦੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਪਰ ਅਕਮਲ ਦੀ ਰੇਡ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਜੁੜੀਏ ਕਿਉਂਕਿ ਅਕਮਲ ਜੋ ਹੈ ਬੜਾ ਤੇਜ਼ ਖਿਡਾਰੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਤੇਜ਼ ਖਿਡਾਰੀ ਹੈ ਇਸ ਸਮੇਂ ਅਕਮਲ ਡੋਗਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਰੇਡ ਪਾਉਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਧਦਾ ਹੋਇਆ ਬੜਾ ਰੌਚਕ ਮੁਕਾਬਲਾ ਹੈ ਲਓ ਖੁਸ਼ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਅਕਮਲ ਨੂੰ ਡੱਕਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ ਕਦੇ ਸੱਜੇ ਕਦੇ ਖੱਬੇ ਕਦੇ ਡਾਂਸ ਕਦੇ ਭਾਲ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਵੇਗੀ ਔਰ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੁਸ਼ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਪੂਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਪੁਆਇੰਟ ਸੋ ਕਮਜ਼ੋਰ ਪੱਖ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਡਾਕਟਰ ਸੁਖਦਰ ਸਿੱਚਲ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇਣਗੇ ਬਿਲਕੁਲ ਦੋਨੇ ਹੀ ਟੀਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਰੇਡਰ ਨੇ ਉਹ ਦੋਨੇ ਹੀ ਭਾਰਤੀ ਟੀਮ 'ਚ ਸੁਖਵੀਰ ਸਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੇ ਰੇਡਰ ਨੇ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਨਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਏਡੇ ਵੱਡੇ ਕੱਪ ਦਾ ਨਵਾਂ ਤਜਰਬਾ ਹੈ ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਭਾਰਤੀ ਜਾਫੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤਜਰਬਾ ਪੂਰੀਆਂ ਦੋਨੋਂ ਟੀਮਾਂ 'ਚੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੇ ਅਤੇ ਉੱਧਰ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਡਬਲ ਟੱਚ ਦੇ ਅੰਕ ਦਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਅੰਪਾਇਰ ਵੱਲੋਂ ਭਾਰਤੀ ਟੀਮ ਦਾ ਕਪਤਾਨ ਸੁਖਵੀਰ ਸਰਾਵਾਂ ਨੱਚਦਾ ਟੱਪਦਾ ਜਾਂਦਾ ਹੋਇਆ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਠਾਠਾ ਮਾਰਦਾ ਇਕੱਠ ਦਰਸਾਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਬੱਡੀ ਪ੍ਰਤੀ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੋਹ ਹੈ ਉਹ ਸਰਹੱਦਾਂ ਪਾਰ ਕਰ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਆਸ ਹੈ ਕਿ ਲੁਧਿਆਣੇ ਜਿਹੜਾ ਮੈਚ ਹੋ ਰਿਹਾ ਇਹਦੀ ਧਮਕ ਲਾਹੌਰ ਵੀ ਪੈਂਦੀ ਹੋਊਗੀ ਮੱਖਣ ਅਲੀ ਜੀ ਰੀਪਲੇ ਦੀ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਟੀਮ ਵੱਲੋਂ ਕਿਉਂਕਿ ਅੰਪਾਇਰ ਦਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਸੀ ਉੱਧਰ ਅੰਪਾਇਰ ਦੀ ਜਿਹੜਾ ਡਬਲ ਟੱਚ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਹੈ ਉਹ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ ਅੰਪਾਇਰ
पर तीसरे अंपायर की रैफरल की मांग की जा रही है जोरी की फैसला देगी। मैदान में देख रहे हैं सुखवीर सरावा इंडिया की टीम का कप्तान, रीप्ले की मांग की है, रीप्ले दिखाया जा रहा है। सुखवीर सिंह रेड पाँदा हुआ मैदान के और देखते भी स्टॉपर बहुत ही वधिया दो नंबर तो कोशिश बहुत वधिया देखते भी इस समय जो है विकास गुजर ने बगल भरी है कन्नी के उपर देखते भी टच होया कि नहीं होया। सो नौजवान ने अपील की थी सो आप देखेंगे भी इस समय मैदान के रीप्ले जो है दिखाया जा रहा है। मैं धन्यवाद करा विशेष तौर पर सरदार प्रकाश सिंह जी बादल मुख्यमंत्री पंजाब जी का, सरदार सुखबीर सिंह जी बादल कबड्डी के मसीहा जी का और साढ़े अज के मुख्य मेहमान मियाँ मुहम्मद शहबाज शरीफ वजीर आला लेंदे पंजाब पाकिस्तान। आओ इस समय मैदान के रीप्ले कबड्डी के रीप्ले वर्गे नज़ारे जो है वो वेखन मिल रहे हैं। रीप्ले के फैसले होंगे ने बड़े माण वाली गल है पंजाब के वास्ते पंजाबी वास्ते पंजाबियों के वास्ते। लाओ आप देख रहे हैं कि सुखबीर सिंह इस समय अगे वध के टच करने की कोशिश करता हुआ सो गौर दे नाल ये जो है आप सीन देखेंगे फिर सुखबीर का टच होया कि या नहीं होया। डॉक्टर चहल साहब सानू इस रीप्ले बारे जरूर दसणगे। बिल्कुल काफ़ी जिहड़ा कांटेदार जिहड़ा ये टच सीगा ते बड़ा गुंझलदार है। साडी ज्योरी क्लीयर करेगी कि किस खिडारी ने सुखबीर ने ट्राई की जिहड़ा चौकन्नी ते खड़ा खिडारी सी उहनूं टच करन दी, दूसरे पासे तीसरे नंबर वाला जिहड़ा खिडारी है उहदे वल्लों पकड़न की कोशिश की गई। टीमां दी जानकारी दे तां इह जिहड़ा निजम है एक टीम पहले अद्ध दे विच दो ते दूसरे अद्ध विच दो रैफरल लै सकती है, हरेक टीम नूं चार रैफरल का अधिकार है जिहड़ा निजमां मुताबक। अते दूसरे पासे जेकर अंपायर नूं कदे किते कोई शंका मन च लगती है ते अंपायर नूं किते लोड पैंदी है तां अंपायर भी जिहड़ा इह रैफरल मंग सकदा है। अजे भी साडी ज्योरी दे जिहड़ा डिसीजन है उहदा इंतजार हो रहा है कि इह जिहड़ा फैसला है किस पक्ष दे विच जाऊगा। बड़ा ही कांटेदार जिहड़ा मैच है, अजिहे मैचां दे विच अजिही स्थिति वार वार उपजदी है क्योंकि इस बार तो साढ़े को टीवी है टीवी रीप्ले। चौथा पर्ल्स वर्ल्ड कप कबड्डी पंजाब 2013 गुरु नानक स्टेडियम लुधियाना फाइनल मैच इंडिया पाकिस्तान बहुत फास्ट अंदाज मैच की शुरुआत हुई तो इस समय डिसीजन दिता जा रहा कि पॉइंट जो है इंडिया देश से जुड़ता हुआ है। सो आप देख रहे हैं कि बहुत जल्द इस मुकाबले की शुरुआत है, दर्शकों ने हाथों के वख-वख स्लोगन फड़े हुए हैं। इस समय खुशी का कोई टिकाणा नहीं है, कबड्डी के सारे का लगाव है, कबड्डी के सारे का प्यार है, कबड्डी दे वास्ते सारे का सहयोग है, सारे साढ़े पंजाब का ईमान ने। चौथे विश्व कबड्डी कप वाला शुरू हो रहा विच मैदान फाइनल गभरू चढ़ते लेंदे पंजाब वाले पूरा खेडन के लाके तान फाइनल दोवें वतनों के वासी दुआवां यही करन साडी टीम के खिलाड़ी जित जाण फाइनल, शगन पंजाब की ही जित होनी जिते इंडिया ते जा पाकिस्तान फाइनल। लाओ लहिंदा ते चढ़दा पंजाब इंडिया पाकिस्तान का यह मुकाबला मैदान के अंदर जो है आप तक रहे हैं। बहुत जल्द इस मुकाबले की मैदान के शुरुआत होगी कि कन्याकुमारी तो लैके कश्मीर तक वख-वख मज़हबां दे लोग जिथे वसदे, ऋषि मुनि अवतार जिथे पैदा हुंदे, भेद लुकाई नूं जो रब दे ने दसदे, गीता कुरान बाइबल ते सत्कार गुरु ग्रंथ जी दा, नानक दी बाणी मंगे भले सरबत दे, ऐसे सूरवीरां दा हुंदा है जन्म इत्थे, देश लई जो फांसियां ते चढ़ के भी हसदे, इसे नूं कहिंदे ने चौहानिया रा इंडिया जिथों दे पंजाबी कौड़ी भी धूड़ां पड़दे। जनाब मियां मुहम्मद शहबाज शरीफ साडे अज दे मुख मेहमान और साडे चढ़दे पंजाब दे मुख्यमंत्री द्रवेश सियासतदान और पंजाब दी रूह सरदार प्रकाश सिंह जी बादल मुख्यमंत्री पंजाब, दूरअंदेशी सोच दे मालक सूबे दी तरक्की ते कबड्डी दे मसीहा सरदार सुखबीर सिंह जी बादल उप मुख्यमंत्री पंजाब। माण है चढ़दा ते लहिंदा पंजाब इस समय पंजाबी दी महबूब खेड कबड्डी बहुत बड़ा इकट्ठ गुरु नानक स्टेडियम लुधियाना फाइनल मुकाबला बहुत जल्द इस मुकाबले की फिर आप मैदान में शुरुआत करेंगे। सो डॉक्टर सुखदर सिंह चहल जी सानू थोड़ा डीपली जो है इन टीमों बारे इस मैच बारे एक बार फिर साढ़े कबड्डी के प्रेमियों को तुसी जानकारी दिओ, अपने तजर्बे के मुताबिक तुसी एक वधिया समीक्षाकार हो वधिया लेखक हो। बहुत ही खुशी की गल है कि अज जिहड़ी पंजाबियों की खेड पंजाबियों की महबूब खेड पंजाबियों के खून च रची खेड बड़ा ही रोचक जिहड़ा इह दोनों टीमों का सफर रहा है। दोनों ही टीम फाइनल दौर तक पुजन लई इन्हां नूं किसी भी टीम वालों कोई खास चुनौती नहीं दिती गई, दोनों ही टीम बड़े सहज नाल फाइनल दे विच पुजियां ने। बाबर गुजर की रेड ते मेरे साथी मखण अली जी। लाओ बाबर गुजर मैदान दे विच बड़ा जानदार खिडारी है पाकिस्तान की टीम का जो इस समय रेड पा रहा बहुत रोचक मुकाबला है, चार नौजवान लटैणा वर्गे जिवें आप ठेठ पंजाबी दे विच कहते भी शतीरियां वर्गे खिलाड़ी ने। लाओ अगे वध के देखते हैं भी हल्का जिहा टच हुंदा होया ते बाबर गुजर इशारा करता हुआ उंगल खड़ी करके
इंडिया के छे नंबर से पाकिस्तान के भी छे नंबर ने। लाओ बलवीर सिंह दुल्ला इंडिया की टीम का खिलाड़ी मैदान में जो है कबड्डी पाने के वास्ते नौजवान फिर वादा होया। बलवीर सिंह दुल्ला छे छे नंबर, पाकिस्तान सिक्स इंडिया सिक्स नंबर ने और बलवीर दुल्ले की पई हुई कबड्डी मैदान में इंडिया वालों चारों के देखते भी बहुत वधिया। मुहम्मद रमजान जानी सुनियारा कोशिश करता हुआ डकलण की, पर बलवीर दुल्ला बहुत वधिया बड़ा तेज खिलाड़ी है इधले पासे कबड्डी के प्रेमी ने। बहुत बड़ा खचाखच भरिया हुआ खेड स्टेडियम गुरु नानक स्टेडियम लुधियाना, चौथा पल्स वर्ल्ड कप कबड्डी पंजाब 2013 फाइनल मैच इंडिया पाकिस्तान पहले हाफ की खेड। लाओ मैदान में देख लें मोहम्मद शफीक चिश्ती की पई हुई कबड्डी के उपर, बहुत वधिया कोशिश। आओ हसदा नचदा नौजवान छाला मारता हुआ पॉइंट जुड़ता हुआ मैदान में पाकिस्तान की टीम के हिस्से, सत्त सत्त नंबर जो है वह बराबरी से ने और मैदान आप देखते भी बहुत वधिया नज़ारा दोवें टीमों के इन खिलाड़ियों का मैदान में। बड़ा दिलचस्प मैच जो है वो खेडा जा रहा, एक की डाल दूसरा जफा लड़ने की कोशिश करता है डॉक्टर चहल साहब। बहुत ही साढ़े सत्कारयोग मुख्य मेहमान मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ जी ने आख्या भी अगले साल जो विश्व कबड्डी कप होगा कुछ मैच आप पाकिस्तान के करावे कुछ आप इस पंजाब इंडिया के करवावे, ये मुमकिन है कि नामुमकिन है, तुम सू जरूर जानकारी दो। बिल्कुल साढ़े जोड़े मेहमान अज के मुख्य मेहमान ने शहबाज शरीफ जी, उन्हों का यह बयान उन्हों का सदा बड़ा ही काबिल तारीफ है और उधर खुश खुशदीप जफा लाने की कोशिश के सामने पाकिस्तानी धावी जोरदार जफा लाने की कोशिश खुशी खुशदीप दिड़वा जिदा के बहुत ही वड्डा तजर्बा है कौमांतरी पद्धर से और अंक भारतीय खाते के मखन अली जी जो साढ़े मौजूद मेहमान जी ने अज पेशकश की है वो बिल्कुल संभव है क्योंकि दुनिया के फुटबाल के विश्व कप तीन तीन देशों चुनते हैं, क्रिकेट के वर्ल्ड कप ने जोड़े वो तीन तीन देशों चुनते हैं, आस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड जिम्बाबे कई बहुत बहुत सारे देश ने जिन्हों दियाँ ने ते भारत ते पंजाब पाक है जोड़ा उन्होंने पंजाबों के भी ये विश्व कप साझे तौर पर जरूर संभव हो सकता है। कोई मुश्किल नहीं आने वाला विश्व कबड्डी कप हो सकता दोवें देशों के। लाओ इधर पास मैदान में देखते भी मतलूब वाली कोशिश करता हुआ पई हुई मैदान में सुल्तान की कबड्डी के उपर, लाओ बहुत बढ़िया पॉइंट जो है समा मुकया सो इधर पास इशारा करते हुए अंपायर साहबान इंडिया नाइन पाकिस्तान सैवन, हाओ पाकिस्तान एट होंगे हुए पाकिस्तान के अठ नंबर इंडिया के नौ नंबर। लाओ अगली कबड्डी देखते भी मैदान में पाने के वास्ते नौजवान अबैदुल्ला लाला मैदान में रेड पई हुई इस खिलाड़ी की, यह नौजवान भी बखरी की दिख वाला मैदान में रेड पाने के वास्ते पाकिस्तान की टीम का खिलाड़ी इस समय अगे बढ़ के देखते भी हल्का जहा टच होंदा होया और की इशारे होणगे इस मैच के विच। आओ पॉइंट देखते भी इस नौजवान के हिस्से जुड़ता होया पाकिस्तान इंडिया का यह मुकाबला दोवें टीमों के दरम्यान बहुत रौचक पद्धर का बहुत फसमी टक्कर इस मैच के फाइनल मैच है। नाइन नाइन नंबर ने इंडिया नाइन पाकिस्तान नाइन, सुखवीर सरावा की पई हुई अगली कबड्डी आप देखते भी मैदान के। लाओ सुखवीर सिंह सरावा वाह बहुत वधिया कोशिश देखने भी चलती हुई और विकास गुजर कोशिश करता हुआ पाकिस्तान की टीम का बहुत वधिया जफा लाने की और सुखवीर सरावा भी बड़ा जानदार खिलाड़ी है कप्तान है और इस समय पूरी कोशिश की जा रही 30 सैकंड का समा है गल देखेंगे भी की बनेगी नौजवान विकास गुजर बहुत वधिया मैदान के अंदर देखते भी जफा ला के जो है एक नंबर का इजाफा करता हुआ पाकिस्तान 10 इंडिया 9 नंबर। दर्शकों का बहुत बड़ा हजूम है खचाखच भरिया हुआ खेड स्टेडियम है और इस समय मैदान के आप देख रहे हैं भी अगली कबड्डी पाने के वास्ते मोहम्मद शफीक चिश्ती चिश्ती की अगली रेड के आप जुड़िए। चिश्ती ने तीसरी कबड्डी पाई है हजे तक का कोई जफा नहीं लगा चिश्ती हूँ देखेंगे भी गल की बनेगी तीसरी कबड्डी के उपर। मोहम्मद शफीक चिश्ती मंगत सिंह की मैदान में ट्राई हो रही है जो पहले दो विश्व कबड्डी कपां का बेस्ट रहा मंगत सिंह मंगी जिसके उपर माण है साड़ी खेड कबड्डी पंजाब नू इंडिया नू। लाओ कोशिश करता हुआ इस समय हत्थां दे विच रुमाल फड़े हुए कबड्डी के प्रेमी इस समय माण बधाते हुए खिलाड़ियों का। लाओ बहुत वधिया पॉइंट बलवीर दुल्ला अगली रेड मैदान के पाने के वास्ते नौजवान जो है अगे वधदा होया बहुत जानदार अंदाज के खेडा जा रहा मुकाबला है। डॉक्टर सुखदर्शन चहल जी सानू होर जानकारी दियो अज मैच बड़ा फसमा यह उम्मीद की जा रही थी लाओ मतलूब वाली कोशिश करता होया बिल्कुल दुल्ला छाला मारता होया भारतीय खाते के वल वधदा होया एक होर अंक इंडिया 11 पाकिस्तान 10 और अबैदुल्ला लाला एक बार फिर रेड से भारत वाले पासे तावा बोलता होया दूसरे पासे भारत के तजर्बेकार जाफी मैदान के तैनात और अबैदुल्ला लाला रेड से बहुत ही तजर्बेकार खिलाड़ी है पाकिस्तान का और दूसरे पासे डबल टच की अपील करता होया और रेडर और जोड़ा अंक है वह पाकिस्तान के खाते के छाला मारता होया अबैदुल्ला लाला अपने पाले के परतदा होया जिस दे नाल पाकिस्तान के अंकों की गिनती वधी हुई 11 11 नंबर हो चुके ने दोवें टीमों के
सो बराबर से चलता हुआ मुकाबला दोवें टीमों के, कुछ भी कहना अज नामुमकिन है कि कौन टीम का पलड़ा भारी होगा। गला मैदान के लवप्रीत नीना, वाह बहुत वधिया तिखे नैन नक्श ने, गुरा निशूर रंग है, बहुत वधिया खिडारी। इस समय इंडिया के 12 नंबर होंगे, पाकिस्तान के 11 ने। सो पहले आपकी खेड है इस समय जो मैदान के अंदर खेडी जा रही है। सो शॉर्ट ब्रेक आराम दे पल, बहुत जल्द मुकाबले की शुरुआत मैदान के अंदर। रुपिंदर जलाल सुल्तान सिंह इस वेले कबड्डी पाउण दे लई खेड मैदान दे विच वधिया होया, 12-12 पॉइंट ने। फर्स्ट हाफ की खेड इंडिया पाकिस्तान की बहुत ही जबरदस्त टक्कर गुरु नानक खेड स्टेडियम लुधियाने दे विच देखण नूं मिल रही है। सुल्तान की पई हुई रेड़ ते अरशद महमूद के नाल मुकाबला, और दूसरे पासे सुल्तान इंडिया की टीम का पाकिस्तान का अरशद महमूद, दोनों खिडारियों का जबरदस्त मुकाबला इस वेले खेड मैदान दे विच। और पॉइंट सुल्तान के हिस्से जुड़ता होया, पॉइंट इंडिया की टीम के हिस्से जुड़ता होया। बहुत ही रोचक मैच, इंडिया 13 पाकिस्तान 12, एक पॉइंट का फर्क। अवैदुल्ला लाला कंबो इस वेले कबड्डी पाउण दे लई खेड मैदान दे विच वाधा होया। उधर खुशदीप सिंह, बलवीर सिंह पाला नाल गुरविंदर सिंह पलवान, मंगत सिंह मंगी, चार जाफियां दे विचों वेखदा वी इस वेले मुकाबला पहलवान दे नाल हो चुकिया। पलवान गुरविंदर सिंह पहलवान पहलवानी दा मारदा होया खेड मैदान दे विच, पर अवैदुल्ला लाला पॉइंट लैके वापस जांदा होया अपनी टीम दे लई। बलवीर सिंह दुल्ला के राह दे विच बैठी होनी बोली जाण के दुल्ले आवे टोकरा च कामी आण के, लो बलवीर सिंह दुल्ला इस वेले कबड्डी पाउंदा होया। लो 13-13 नंबर ने मैदान दे विच, आपां देख रहे वी चौथी कबड्डी पई होई बलवीर दुल्ले दी, हजे तक कोई जफा नहीं लगा दुल्ले नूं, हुण देखांगे वी चौथी कबड्डी दे उपर गल की बनेगी। 13-13 नंबर ने, बराबर दे आधार ते चलदा होया मुकाबला दोवें टीमां दे दरम्यान। लो विकास गुज्जर कोशिश करदा है बहुत वधिया जफा लाउण दी, पॉइंट बलवीर दुल्ला इंडिया दे वास्ते जुड़दा होया। एक होर नंबर देखदे वी मैदान दे विच बलवीर सिंह दुल्ले दे हिस्से जुड़दा होया, इंडिया 14 पाकिस्तान 13 नंबर ने। और मैदान दे विच कबड्डी पाउण दे वास्ते आ नौजवान मोहम्मद शफीक चिश्ती रेड पाउंदा होया मैदान दे विच। शफीक चिश्ती की पाई हुई रेड, पाकिस्तान की टीम का खिडारी इस वेले शफीक चिश्ती कबड्डी पाउण दे लई खेड मैदान दे विच वधिया होया। और दूसरे पासे यादविंदर सिंह याद दे नाल मुकाबला, नचदा टपदा छाला मारदा होया पॉइंट लैके वापस जांदा होया अपनी टीम दे लई। जद कटदा लोहा लोहे नूं फिर भांबड़ मचे चंगियाड़ियां दा, राजे खेले हौसले की जित हुंदी, मुल पैंदा नहीं फोके ललकारियां दा। लो खेड मैदान दे विच इस वेले लवप्रीत सिंह नीना कबड्डी पाउण दे लई इंडिया की तरफ वधिया होया। उधर इंडिया 14 पाकिस्तान 14, फर्स्ट हाफ की खेड बहुत जबरदस्त मैच। एक पासे पाकिस्तान की टीम का यह जाफी पूरी कोशिश कर रहा जानी सुनियारा, और दूसरे पासे पॉइंट रेडर के हिस्से जुड़ता होया। अगली रेड फिर इस वेले खेड मैदान मोहम्मद शहजाद डोगर, मोहम्मद शहजाद डोगर की पई हुई रेड। उधर एक पासे कबड्डी का प्रिंस खुशदीप सिंह, और दूसरे पासे बलवीर सिंह पाला इस वेले खेड मैदान ला तकड़ा जफा अपनी टीम के लिए। एक पॉइंट का होर वाधा करता होया बलवीर सिंह पाला, बड़ी गिणती दे विच पहुंचे हुए दर्शक वीर खेड कबड्डी का आनंद माण रहे हैं इस वेले खेड मैदान के। आप देखिए सुल्तान सिंह कबड्डी पाउण दे लई खेड मैदान के वध्या होया, थोड़ा झुकया इस करके नहीं भी इन मन गया, झुकया इस करके भी कितने जाफी लत्ती ना लग जाए। लो उधर पई हुई रेड, इस वेले सुल्तान सिंह कबड्डी पाउंदा होया चौथी रेड पा रहा है इस वेले खेड मैदान के। उधर मौसम दे नाल मुकाबला, एक पासे मौसर माला है दूसरे पासे सुल्तान है, दोनों खिडारियों की टक्कर है, मुकाबला सख्त है, किहदे हिस्से पॉइंट जुड़ेगा आओ वेखो कि कौडी दे विच ना चमकदा जो अंबरी चमके तारा खेड सुरक्षी दे नाल यारू जग मोलिया सारा। लाओ आपां देखदे हां इधरे पासे बहुत रोचक मुकाबला, पाकिस्तान 15 इंडिया दे 16 नंबर ने। बहुत रोचक अंदाज दे विच इस मुकाबले की शुरुआत। लाओ बाबर गुजर अगली कबड्डी मैदान दे विच पाउण दे वास्ते वध, पंजवीं कबड्डी बाबर गुजर की पई हुई, और एक हजे तक कोई जफा इस नौजवान नहीं लग सकया। लो पंजवीं कबड्डी के उपर खुशदीप सिंह लो कोशिश करता होया, जे लग गया खुशी का जफा तो तीसरा होगा जो कोशिश कर रहा मैदान डक लैण की। बहुत वधिया अंदाज खुशदीप सिंह गिल, और दूसरे पासे बाबर गुजर, दो खिलाड़ियों के दरम्यान चलता हुआ मुकाबला। लो लंबी भाज इधर पासे चलती हुई देखते भी पॉइंट इजाफा करता हुआ, पांच कबड्डिया पांच नंबर अपने हिस्से, नंबर 16 हो गए ने, इंडिया 16 पाकिस्तान 16। बड़ा फसमा मैच, बड़े माण वाली गल कबड्डी के वास्ते, पंजाबियों के वास्ते, पंजाबियों के वास्ते कि चौथा पल्स वर्ल्ड कप कबड्डी पंजाब 2013 फाइनल मुकाबला इंडिया पाकिस्तान गुरु नानक स्टेडियम लुधियाना। लाओ मैदान में बलवीर दुल्ले की पई हुई अगली रेड, बलवीर पंजवीं कबड्डी इस नौजवान की पंजवीं कबड्डी है, और देखेंगे भी इधर पासे नौजवान पॉइंट का वाधा करता हुआ अपनी टीम के वास्ते। रुपिंदर जलाल
उधर पॉइंट इंडिया की टीम के हिस्से, पॉइंट दुल्ले के हिस्से, दर्शक वीर बड़ी खुशी की लहर है, बड़ी गिणती के पहुंचे हुए दर्शक वीर इस खेड कबड्डी के लिए, कले पंजाब के नहीं हरियाणा राजस्थान पूरे इंडिया के जेडे पहुंचे हुए दर्शक वीर ने। लो खेड मैदान के आप देखिए अवैदुल्ला लाला कबड्डी पाने के लिए खेड मैदान के वाधा होया। पीटीसी लाइव नज़ारा मित्रों आना है, केड़ी टीम ने अपने मुल्क का माण बधाउणा है, प्रीत ट्रैक्टर होना हिस्से किस जरमाने के, हिंदो पाकिस्तान की टक्कर विच लुधियाने दे। एक पासे नौजवान गुरविंदर सिंह पलवान कोशिश करता होया ढा के हिक ते बैण वाली गल करता होया अवैदुल्ला लाला नूं जफा ला के अपनी टीम के लिए एक लखा जिहा पॉइंट का वाधा करता होया। 18 ते 16 दो पॉइंटां दी लीड जिहड़ी है इस वेले इंडिया की टीम ने बना ली है। जनाब मक्खण अली जी लवप्रीत नीने की कबड्डी की गल करनगे, जिहड़े बेस्ट आउणगे उन्हां नूं प्रीत कंबाइनस प्रीत ट्रैक्टर वालों एक एक ट्रैक्टर दिता जाएगा, किहड़ा खुशकिस्मत होगा दुनिया इंतजार करती हुई। लाओ अरशद महमूद कोशिश करता है जफा लाने की, लवप्रीत नीना इस समय बहुत शानदार खिलाड़ी, बड़ा जानदार शरीर से पॉइंट इंडिया के वास्ते जोड़ता होया नौजवान नंबर मैदान मोहम्मद शफीक चिश्ती। अगली कबड्डी मैदान में पाकिस्तान वालों पई हुई इस नौजवान की, सो पाकिस्तान 16 इंडिया 19 नंबर, थोड़ी लीड जो है हासिल करती हुई इंडिया की टीम, और मैदान में पई हुई कबड्डी के उपर देख रहे भी बलबीर सिंह पाला इंडिया की टीम का इस समय बहुत जानदार खिलाड़ी कोशिश करता हुआ, पॉइंट पाकिस्तान के हिस्से के नंबर जुड़ता हुआ बहुत शानदार जानदार अंदाज के जांबाज कबड्डी दे। लो बलबीर दुल्ले की पई हुई अगली रेड मैदान के साथी कमेंटेटर रुपिंदर जलाल। बलवीर सिंह दुल्ला इस वेले फिर खेड मैदान थोड़ी झकानी देने की कोशिश की, मोहसिन माला इस वेले कोशिश करता होया, पर बलवीर सिंह दुल्ला एक पॉइंट का होर वाधा करता होया। 20-17 इंडिया 20 पाकिस्तान 17, बहुत ही फासमा मैच गुरु नानक खेड स्टेडियम लुधियाने दे विच इस वेले इंडिया पाकिस्तान दी टीमां दे दरमियान फाइनल मैच खेडा जा रहा है। खालिल माहिर इस वेले खेड मैदान दे विच वध्या होया कबड्डी पाउण दे लई, खालिल माहिर दी पई हुई कबड्डी। उधर बलवीर सिंह पाला फिर कोशिश कर रहा है, इस वेले मुकाबला सख्त हुंदा होया, बलवीर सिंह पाला इस वेले लखां जां पॉइंट जोड़ेगा कि नहीं ये समा दसेगा, 30 सैकंड का समा भी बीतता जा रहा है। बलवीर सिंह पाला इस वेले पॉइंट रेडर दे हिस्से, खालिल माहिर दे हिस्से ये पॉइंट का वाधा हुंदा होया। 18 पॉइंट हो चुके ने पाकिस्तान के, 20 पॉइंट हो चुके ने इंडिया के, फर्स्ट हाफ की खेड है इस वेले। लवप्रीत सिंह नीना कबड्डी पाउण दे लई खेड मैदान दे विच वाधा होया, लवप्रीत सिंह नीना इंडिया की टीम का खिलाड़ी इस वेले कबड्डी पाउंदा होया। 4 जाफी पाकिस्तान की टीम के, 4 जाफियां दे विचों वेखदा वी किहड़ा जाफी बिजली बोर्ड के करंट वांगू चुंबड़दा, इस वेले मोहसिन माले दे नाल मुकाबला हो चुका है, तो लवप्रीत सिंह नीने ने दोनों उंगलां खड़ियां कीतियां भी इन्नी खुराक खानी पैंदी है पॉइंट लैण दे लई। इधर बड़ी गिणती दे विच पहुंचे हुए दर्शक वीर खेड कबड्डी के शुदाई, खेड कबड्डी के आशक इस वेले खेड मैदान के आप देखिए, यह है कप्तान। उधर कहिंदे दोनों प्रिंसां दा मुकाबला है, कहिंदे बाबर गुजर नूं भी प्रिंस का किताब मिलिया होया, खुशदीप खुशी नूं भी प्रिंस का किताब मिलिया होया, पर इस वेले पाकिस्तान का प्रिंस अपनी टीम के लिए एक लखा जिहा पॉइंट का वाधा करता होया। बलवीर सिंह दुल्ला फिर टेक धरती मां नूं मत्था, हल्के हल्के कदमां दे नाल खेड मैदान दे विच वध्या होया बलवीर सिंह दुल्ला। जनाब मक्खण अली जी लाओ बलवीर दुल्ले की कबड्डी पई हुई, बड़ा तेज खिलाड़ी की रेड मैदान आप देखते दे भी पई हुई, समय 7वीं कबड्डी है, गल की बनेगी मैदान 7वीं कबड्डी की भी नहीं जफा लग सका। बलवीर दुल्ला जो है इंडिया के वास्ते नंबर मैदान में जुड़ता हुआ, पाकिस्तान 19 इंडिया 22 नंबर, और इस समय कबड्डी के प्रेमियों का बहुत बड़ा हजूम है, गुरु नानक स्टेडियम लुधियाना फाइनल मुकाबला खेडे जा रहा है। अगली कबड्डी पाने के वास्ते मोहम्मद शफीक चिश्ती पाकिस्तान की टीम का खिलाड़ी, और दूसरे पास मंगी से मंगी कोशिश करता है बहुत बढ़िया जफा लाने की। साढ़े अज मुख मेहमान चौधरी मियाँ जनाब मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ लेंदे पंजाब पाकिस्तान के वजीर आला सरदार प्रकाश सिंह जी बादल मुख्यमंत्री पंजाब, और उन्होंने लखते जिगर सरदार सुखबीर सिंह जी बादल उप मुख्यमंत्री पंजाब। लाओ इस समय मैदान में पई हुई कबड्डी, जिन्हों की सोच है कि साड़ी पंजाबियों की महबूब खेड कबड्डी दुनिया के उपर जो है वो प्रफुल्लित होवे। लाओ इधर पास गुरमीत सिंह नौजवान हसदा नचदा बहुत बढ़िया, बहुत ही मानजो सत्कारयोग जनाब मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ वजीर आला पंजाब पाकिस्तान, चढ़ते पंजाब इंडिया के मुख्यमंत्री साहब प्रकाश सिंह जी बादल, और कबड्डी के मसीहा सरदार सुखबीर सिंह जी बादल। लाओ मैदान में पई हुई अबैदुल्ला लाला रेड पाने के वास्ते मैदान में वाधा होया, पाकिस्तान के 20 ने और इंडिया के 23 नंबर ने, और मैदान के कोशिश करता होया नौजवान मैदान के खुशदीप सिंह बहुत वधिया जफा लाने की, एक पासे लाला अबैदुल्ला और दूसरे पासे खुशी। लाओ बल्ले बल्ले हुंदी हुई दो खिलाड़ी दरमियान इस समय देखते हुए गुस्सा गुस्सा होंगे नौजवान, लाओ कदे सजे खब्बे अपने आप छुड़ाने की कोशिश करता हुआ लाला पॉइंट जोड़ता हुआ पाकिस्तान के वास्ते मैदान के
सरदार सुखबीर सिंह जी बादल जो कबड्डी के मसीहा ने जिन्होंने माण बख्शा मा महबूब खेड कबड्डी को धन्यवाद करते हुए बहुत ही सत्कारयोग मानयोग जना मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ जो साडे अज्ज दे मुख्य मेहमान ने लेंदे पंजाब पाकिस्तान के वजीर आला ने उन्हों का इस्तकबाल जो है सरदार प्रकाश सिंह जी बादल साडे चढ़दे पंजाब दे हिंदुस्तान दे मुख्यमंत्री दरवेश सियासतदान पंजाब दी रूह अपने वालों जिन्होंने विशेष तौर पर स्वागत किया बड़ा माण वधिया पंजाबियों का दोवें फाइनल मैच का आनंद माणन के वास्ते जुड़े हो गुरु नानक स्टेडियम लुधियाना के लो दूसरे आपकी खेड मैदान के आप देख रहे हैं भी मोहम्मद शफीक चिश्ती की पई हो रेड समय से कौन जफा आएगा इंडिया की टीम का कि नौजवान जो है बल्ले बल्ले करवाऊंगा लो इस समय अगे बढ़ के नौजवान मोहम्मद शफीक चिश्ती सो बहुत वधिया टच गबरू शैल बांके आ गए मैदान अंदर देखो जोश हों जिमें तूफान अंदर जुस्से गुंद में लिश लिश करन पिंडे तलवार होंगी जिमें म्यान अंदर चढ़त ताके अशश करे दुनिया गुड्डी चढ़ी अज समान अंदर तेज तरार गबरू वारी मां सदके तीर कस्या जिमें कमान अंदर चौथे परस वर्ल्ड कबड्डी कप के बिणग कौन करू कब्जा देखा जाएगा अज सारे जहान अंदर सारी दुनिया पीडीसी नैटवर्क के थ्रू इस समय जो है इस फाइनल मैच का आनंद माणती हुई पंजाब सरकार का स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट का बहुत बड़ा उपराला और पंजाबियों की महबूब खेड कबड्डी बहुत बड़ी तरक्की दी लिया के उपर जो है इस समय दुनिया भर के बहुत वड्डी मानता मिली हुई बहुत सारे देशों ने इस महबूब खेड कबड्डी को अडॉप्ट किया पंजाबियों के वास्ते पंजाब के वास्ते पंजाबी के वास्ते बहुत बड़े माण वाली गल बहुत सत्कार वाली गल इधर पासे आप देख रहे हैं कि फिर रीप्ले की मांग की गई थी शफीक चिश्ती की कबड्डी पई हुई मैदान के अंदर सो टच होया कि नहीं होया तो देखते हैं आप मैदान के नौजवान मोहम्मद शफीक चिश्ती और दूसरे पास नौजवान पहलवान गुरविंदर सिंह मोहम्मद शफीक चिश्ती पाकिस्तान की टीम का खिडारी रीप्ले आप देख रहे हैं सारे पंजाबी कबड्डी के प्रेमी जो है बधाई पंजाब सरकार ने सरदार सुखबीर सिंह जी बादल उप मुख्यमंत्री पंजाब कबड्डी के मसीहा जी को भेज रहे हैं जिन्होंने माण बख्शिया है महबूब खेड को दूसरिया खेडों के आप रीप्ले देखते सके सो कबड्डी के रीप्ले के फैसले होंगे ने सो आप देख रहे हैं कि नौजवान मोहम्मद शफीक चिश्ती पाकिस्तान की टीम का खिडारी टच होया कि नहीं होया सो टेक्निकल कमेटी बड़ी जिम्मेवारी सरदार शिवदेव सिंह जी जो डायरैक्टर ने मैदान के ऑफिशियल साहबान और आप रीप्ले वख वख एंगल्स तो और स्लो मोशन के नाल जो है इस समय देख रहे हैं कि नौजवान मोहम्मद शफीक चिश्ती रेड पाँदा होया चार खिडारी इंडिया दे और एक पासे नौजवान गुरविंदर सिंह कालों बलवीर सिंह मंग सिंह वंगी यादविंदर सिंह याद और शफीक चिश्ती की कबड्डी आप सीन इतने फैसला करना होगा कि टच होया कि नहीं होया सो देखने भी बहुत वधिया हाँ पहले अद्ध के अंकड़े जो रहे ने बहुत फसवा मुकाबला डॉक्टर सुखदर्शन चहल जी सानू ये जानकारी दियो कि जो पहला हाफ खेडिया गया इस दे अंकड़े दे बाबत पहले अद्ध दे विच भारत की तरफों दुल्ले ने सत्त रेडा पा के सत्त अंक हासिल किए लवप्रीत नीना ने छे रेडा पा के पंज ते सुल्तान ने चार रेडा पा के दो ते सुखबीर सरावां ने तीन रेडा पा के एक ते गुरमीत सिंह मंडिया ने एक रेड तो एक अंक हासिल किया भारत वालों खुशदीप दिड़बा ने छे टच दे विचो दो जफ्फे बलवीर पाला ने छे टच दे विचो दो जफ्फे अते मंगी मंग सिंह मंगी ने पांच टच चो एक जफ्फा लगाया गुरविंदर सिंह कालवा ने तीन टच चो एक जफ्फा लगाया उधर दूसरे तरफ पाकिस्तान वालों बाबर गुजर ने छे रेडा तो पांच अंक हासिल किए शफीक चिश्ती ने छे रेडा तो पांच लाला वैदुल्ला ने छे रेडा तो चार मतलूब अली अरशद विकास नसीर ते अरशद ने पाकिस्तान मैदान के अंदर इस मुकाबला बहुत दिलकश अंदाज लवप्रीत नीना इंडिया की टीम का खिलाड़ी रेड पाने वास्ते फिर मैदान के वाधा होया नौजवान अल्लामा इकबाल जी ने आख्या सीगा सारे जहां से अच्छा ये हिंदुस्तान हमारा हम बुलबुले हैं इसकी ये गुलसिता हमारा लो गुलसिता साडा मैदान के पई हुई कबड्डी देखते भी सांझा पंजाब चाहे चढ़ता तो चाहे लहिंदा पंजाब सो दोवें पंजाबां दे गभरू मैदान के बहुत वधिया मुकाबला खेडे जा रहा लो लवप्रीत सिंह नीना इस समय मोहम्मद रमजान जानी सुनियारा कोशिश करता हुआ जफा लाने की लाओ समा हुण देखदे वी की फैसला है हाँ सॉरी विकास गुजर इधर पासे देखदे वी पाकिस्तान ते इंडिया का यह मुकाबला खेडे जा रहा मैदान के अंदर बहुत दिलकश अंदाज दे विच ए मैच पाकिस्तान के 22 नंबर और इंडिया के जो है वो 24 नंबर ने दूसरे आपकी खेड है और अगली कबड्डी पाने के वास्ते नौजवान खालिद महर मैदान बहुत जानदार खिलाड़ी और शरीर बहुत सुंदर है इस नौजवान का मैदान में देखने योग है पई हुई कबड्डी मोर वर्गी पहल के उपर खुशदीप सिंह गिल कोशिश करता हुआ खुशी पर इधर पासे देखने भी
बहुत वधिया जानदार नंबर का वादा करता हुआ साथी कमेंटेटर सेवक शेरगढ़। कबड्डी का बहुत ही रौचक जो मैच, दर्शकों की वड्डी तादाद है मैदान के कबड्डी के चहेते भारी मात्रा के पुजे ने। बहुत ही शानदार जो मैच भारत पाकिस्तान टीमों का मैदान के चलता होया, इंडिया 24 पाकिस्तान 22 और मैदान के इस समय बहुत ही रौचक जोड़े पल इस समय बने हुए ने। फाइनल मैच इंडिया पाक का लो सामने कबड्डी पाने वास्ते बलबीर सिंह दुल्ला इंडिया की टीम का खिलाड़ी फिरन शूक के नाल जोश दे वेखो पाकिस्तानी बिच मैदान दे इंडिया की अज नचती फिरे जवानी राज लहेड़ी की गल बनती वेख रहा संसार कप करोड़ी जितने के लिए हो गए पब्बा भार कप करोड़ी जितने के लिए लो पॉइंट बलबीर दुल्ले दे वास्ते करोड़ों का कप जितने के वास्ते पब्बा भार मैदान के आप देख रहे भी नौजवान पब जिमें कहते भी थले नहीं लग रहे पाकिस्तान के 23 ने इंडिया के 25 ने दो नंबर की बढ़त इंडिया की टीम ने बनाई हुई मैदान के अंदर लाओ कबड्डी पाने के वास्ते नौजवान मोहम्मद शफीक चिश्ती इस समय रेड पाता हुआ और दूसरे पास कौन जफा लावेगा गल तकरीक की होगी गल अत विश्वास की होगी लाओ लाभी भाज इधर पास मोहम्मद शफीक बहुत वधिया पॉइंट का वाधा करता हुआ अपनी टीम के वास्ते चिश्ती पाकिस्तान 24 इंडिया 25 बहुत वड्डा हजूम है कबड्डी के प्रेमियों का गुरु नानक स्टेडियम लुधियाना फाइनल मुकाबला खेडे जा रहा है इंडिया पाकिस्तान टीमों के दरमियान लाओ सुचा सिंह की अगली कबड्डी सुचा सिंह इंडिया की टीम के वलों मैदान वध्या होया खिलाड़ियां हुई बाहों मोहसिन वाला पाकिस्तान की टीम का लो चीन की कंध वंडन की गल करता है दोनों ही खिलाड़ियों के दरमियान जुझारू भावना की गल है वड्डी उकसाहट है क्रिकेट कबड्डी की वड्डी उत्तेजना है वड्डा उत्साह है लो एक एक अंकड़ा जिहड़ा दोनों ही टीमों के खिलाड़ियों से भारू बनिया पिया है वेखांगे भी लखा जांग के समय जाफी के वास्ते और पॉइंट ने जिहड़े 25-25 एन बराबरी के मुकाबला हो गया है 25 पॉइंट इंडिया और 25 पॉइंट पाकिस्तान फाइनल मैच की गल है लो मैदान के इस समय अगली कबड्डी पाने वास्ते खालिद महर पाकिस्तान की टीम का खिलाड़ी अगे वाल वाधा होया लो दूसरे पासे देखते हैं इस समय या बलबीर सिंह पाला कोशिश करता होया बलबीर सिंह पाला जलालपुर मैदान के इस समय बहुत ही शानदार कोशिश करता होया 2012 के भी बड़ी तकड़ी खेड खेडी इस खिलाड़ी ने इंडिया की टीम के वास्ते लो इस समय 2013 के फाइनल की गल है लो जित दे जशन मनाता होया मैदान के पाँदा होया भंगड़े खुशी के नाल भंगड़े पै रहे ने बलबीर सिंह उधरे पासे कबड्डी के प्रेमी भी खुशी के नाल भंगड़ा पा रहे ने खुशी जी है संभाली नहीं जा रही और पाकिस्तान के 25 ने इंडिया के 26 नंबर ने दूसरे आपकी खेड है और बलबीर सिंह दुल्ला इंडिया की टीम का खिलाड़ी रेड मैदान के पाने वास्ते फिर देख रहे अगे बढ़ के और मतलूब अली रावल कोशिश करता हुआ बलबीर दुल्ला वाह मारी जदों छाल लग के जोर पट्टा नाल अख की चमकना कमाल जहा हो गया कमाल हुंदा होया लाओ इस समय कबड्डी के प्रेमी बहुत वड्डी तादाद है बहुत वड्डी गिणती है ते अगली कबड्डी पाने के वास्ते नौजवान देख रहे भी मोहम्मद शफीक चिश्ती पाकिस्तान 25 इंडिया 27 और शफीक चिश्ती पई हुई कबड्डी सेवक शेरगढ़ सामने वेखांगे भी चार जाफियां की कतार दे विचों बलबीर सिंह पाला लगातार कोशिश करता होया लो मैदान दे विच पैंदे हुए भंगड़े एक होर जशन अपनी टीम के खिलाड़ियों के नाल सांझा करता होया और दर्शक भंगड़े पाउंदे हुए हवा के विच हाथ हिलाउंदे हुए इन्हां खिलाड़ियों नूं स्वागत करते हुए वड्डा हल्लाशेरी देंदे हुए वड्डा हौसला देंदे हुए मैदान के कबड्डी के चहेतियां की वड्डी तादाद है वड्डी गिणती है कबड्डी के आशकां की पाकिस्तान 25 इंडिया 28 खिलाड़ी के हल्की जी सट लगी है कि सट फेट ना मार किसी दे खेडिया कर नाल प्यार दे लो मैदान दे विच वाहेगुरु मेहर करे परमात्मा मेहर करे वक् वक् देशां दे झंडे झूलदे हुए इस समय आपां देख रहे हैं और कबड्डी दे प्रेमी रंग बिरंगियां दस्तारां सजाईयां हुईयां रंग बिरंगे रुमाल हत्थां दे विच लाए हुए अपनी हाजरी नूं दर्शाउंदे हुए इस समय इस खेड स्टेडियम दे नाल जुड़े हुए फाइनल मुकाबला दोवें टीमों के दरमियान बहुत रौचक अंदाज दे विच लाओ अगली कबड्डी पाउण दे वास्ते नौजवान गुरमीत दाता धन तेरी सिक्खी धन सिक्खी दा नजारा लाओ श्री गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज जी की बख्शी हुई सिक्खी के मैदान के पई हुई रेड इस नौजवान की कौन देखते भी दूसरे पास जफा लावेगा लाओ मोहम्मद रमजान जानी सुनहरा कोशिश करता साडा किरण दी एक पासे गुरमीत आओ वाह उड़ना सिख के मिलखा सिंह दिया उड़ना सिखना बनिया कोई दोबारा रोब पंजाबी का सारे जग तो निहारा जनाब बहुत ही सत्कारयोग मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ और सरदार सुखबीर सिंह जी बादल उप मुख्यमंत्री पंजाब कबड्डी के मसीह है चेहरिया के उपर दर्शकों के मुस्कान है कबड्डी के वास्ते प्यार है ताड़िया मारिया जा रही ने इस समय आप देख रहे हैं मैदान के कबड्डी पाने के वास्ते बलबीर सिंह दुल्ला फिर वादा हुआ पाकिस्तान 26 और इंडिया 29 नंबर ने और दूसरे पासे मोहम्मद रमजान जानी सुनहरा कोशिश करता हुआ जफा लाने की बहुत रौचक जफे की कोशिश चल रही है बल्ले बल्ले लंबी भाज आलमी कमेंटेटर सेवक शेरगढ़
आलमी कबड्डी की हैट्रिक टीम का जेतू खिलाड़ी बलवीर सिंह इस समय पॉइंट लैके वापस आता होया चुंकते हैं बूरिया खेड़ते कबड्डिया दर्शकों के हाथों के फड़े हुए बैनर कबड्डी के वास्ते वड्डा प्यार है वड्डा सबूत है कबड्डी के चहेतियां का। लो मैदान के इस समय अहमदुल्ला लाला पाकिस्तान की टीम का खिलाड़ी मैदान के झुकया होया सामने चार जाफी बिल्कुल टॉप के ने ऐन कतार के चैन घूमती है वेखांगे भी कौन कोशिश करता है। लो मैदान के इस समय नौजवान बहुत ही शानदार कोशिश करता होया पर पॉइंट पाकिस्तान की टीम के इस समय अब्दुल्ले लाले के वास्ते जुड़ता होया। लवप्रीत सिंह नीना मैदान के अगली कबड्डी पाने के वास्ते वेखांगे भी चार जाफिया की चैन के किहड़े जाफी नूं टच होवेगा किहड़े नौजवान छूण की कोशिश करेगा। लो इस समय मतलूब अली पिछले मैचों के बड़ी सोहनी खेड खेडी इस खिलाड़ी ने लो अपनी टीम के वास्ते इस समय शानदार कोशिश करता होया और अपनी हिस्से के वलों दूजा जफा मैदान के लाता होया अपनी टीम को सफलता के कदमों के वल बधाता होया। पाकिस्तान 28 इंडिया 30 अगली कबड्डी मैदान फिर इस समय सफीक चिश्ती मुहम्मद सफीक चिश्ती मैदान के फिर कबड्डी पाने के वास्ते कि जिन्ना मेहनत तक देनी यारों छड़ियां उही खेड़ दे मैदान च कबड्डियां जिन्ना रोलती जवानी विच नसिया उन्होंने की खोण खोने ने कुंडियां दे सिंघ यारो फस गए तो अज ही नबेड़े होने ने कुंडियां दे सिंघ यारो फस गए। लो मैदान दे विच इसे पॉइंट लैके वापस जांदा होया। लो मैदान दे विच देखदे वी नतारे होण वाली गल होवेगी पाकिस्तान दे 29 इंडिया दे 30 नंबर ने सैकंड हाफ की खेड खेडी जा रही मैदान में। लो बलवीर सिंह दुल्ला अगली कबड्डी मैदान में पाँदा होया उलांघा पुट पुट मिनी होंदी है ग्राउंड खिडारियों की बाज नालों तेज होंदी है अखी ना शिकारियों की लोहे की लठ वर्गे तकड़े जुस्से यारां दे राजे खेले खेडण गभरू पुत सरदारां दे। लो इस समय देखते भी ताड़ियां और नाल दी नाल हल्ला शेरियां दित्तियां जा रही ने हत्थां दे जुरमाल फड़े हुए कबड्डी के इन्हां खिडारियों का जो दुनिया के वख-वख देशों तो पर हुण फाइनल में पुजियां दो टीमां इंडिया पाकिस्तान सैकंड हाफ की खेड है और अबैदुल्ला लाला मैदान के रेड पाँदा होया लेंदे पंजाब पाकिस्तान की धरती का यह नौजवान अगे वधदा होया चार खिलाड़ियों के उपर देखदे वी बोलिया होया हमला इस नाल कौन तेरे पासे जफा लाने की कोशिश करेगा कि इको जिहा रंग हो जाए मुड़ के रुपया का लेन देन हो जाए फिर दातियां ते कईयां दा मियां माली वंडी विच बैठ का नगौर दा करी किते मेल मौला दिल्ली ते लाहौर दा। पाकिस्तान के 30 नंबर ने और इंडिया के 31 नंबर ने गुरमीत की पई हुई कबड्डी मैदान के गुरमीत मंडिया इंडिया की टीम का खिडारी 28 स्टेटा के लोकतंत्री देश की टीम का खिडारी। लो मैदान के इस समय कबड्डी पाने के वास्ते वेखांगे भी कौन कोशिश करेगा पाकिस्तान की टीम का इस समय जानी सुनहरा कोशिश करता होया। लो इधरले पासे नौजवान अपने खेड के उत्ते फक्र महसूस करता होया अपने तजर्बे के उत्ते फक्र महसूस करता होया और दर्शकों के विच भारी उत्साह है कबड्डी के चहेते वड्डी गिणती दे विच पुज्जे ने। लो अगली कबड्डी मैदान दे विच बाबर गुजर पाकिस्तान की टीम की कप्तानी करन दा माण मिलिया है इस खिडारी नूं 2010 के वर्ल्ड कपां दे विच भी बहुत तकड़ा खेडिया। लो बलबीर सिंह पाला है फड़िया होया गुट है मैदान दे विच चप्पा चप्पा चरखा चलिया पिया ऐन बल्ले बल्ले हो गई है बलबीर सिंह पाला मैदान दे विच इस समय बाबर गुजर नूं पहला जफा लाउंदा होया कि बल्ले बल्ले नहीं कबड्डीए छावा छावा नहीं कबड्डीए जग उत्ते रहनी चढ़ाइया तेरिया रब अगे यो ने दवावं मेरिया बल्ले बल्ले नहीं कबड्डीए छावा छावा नहीं कबड्डीए जुगा जुगा तो करन पंजाबी प्यार कबड्डी नू। लाओ जुगा जुगा तो प्यार है कबड्डी के बलवीर दुल्ले की कबड्डी पई हुई पाकिस्तान के 30 नंबर ने और इंडिया के 33 नंबर ने दूसरे आपकी खेड खेडी जा रही है और बलवीर सिंह दुल्ला और दूसरे पास अरशद अरशद पाकिस्तान की टीम का कोशिश करता हुआ लाओ बलवीर सिंह दुल्ला वाह नहीं दिस है नॉन स्टॉप नॉन स्टॉप कबड्डिया मैदान में देख रहे भी बहुत बढ़िया नौजवान बहुत ही सदे सत्कार योग ने जनाब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ वजीर आला लेंदे पंजाब पाकिस्तान जो अज्ज दे मुख्य मेहमान ने सरदार प्रकाश सिंह जी बादल मुख्यमंत्री मैदान में देखते भी कबड्डी पाने के वास्ते नौजवान इस समय अबैदुल्ला लाला पाकिस्तान की टीम का मुकाबले बारे डॉक्टर चल साहब सानू शॉर्ट के बहुत जल्द जी है उसनु जानकारी साढ़े कबड्डी के प्रेमियों के साझी करो क्योंकि पाकिस्तान के 30 नंबर ने इंडिया के 34 नंबर ने लाओ अबैदुल्ला लाला गुरप्रीत सिंह गोपी कोशिश करता है बहुत वधिया जफा लाने की मैदान के अंदर लाओ गुरप्रीत सिंह बहुत आत्मविश्वास वजी हुई कैंची के उपर देखते भी गल की बनेगी दोवें स्टार खिलाड़ी ने और जोर लगा हुआ कि लतरू कैंची पई हुई पॉइंट इंडिया के हिस्से जुड़ता हुआ छाला बजे हुआ इशारा करता हुआ नौजवान मैदान के कोई एक बारे कोई दो बारे तू देश कौम तो सत बार के कहने पाना मीठा लागे तेरा सरबंस सदानी अभी देना कौन देगा तेरा। बहुत ही मैच मुकाबला बड़ा ही जिस तरह कहा गया कि जेकर पाकिस्तानी टीम ने प्रेशर झल लिया तो मैच बहुत ही
रोमांचक होगा। उस तर्ज से जोड़ा मैच है वो चल रहा है। भारतीय टीम के अंक ने 35 पाकिस्तानी टीम के ने 30 ते एक जोड़ा अंक है वो इशारे का इंतजार है अंपायर के वलों। और जोड़ा दुला रेड से गया सी उस अंक बारे अजे जोड़ा डिसीजन है अंपायर वालों दिता। लो इधर पास चैक की गई दुले की। अगली कबड्डी देखा मैदान के अंदर पाने के वास्ते नौजवान मोहम्मद शफीक चिश्ती फिर रेड पाने के वास्ते बढ़ा हुआ खिलाड़ी। ये नौजवान भी बहुत जानदार खिलाड़ी है पाकिस्तान की टीम का। पाकिस्तान के 31 ने, इंडिया के 35 नंबर ने और मोहम्मद शफीक की पई हुई कबड्डी के उपर देखते भी कौन नौजवान। खुशदीप सिंह गिल कोशिश करता हाँ जफा लाने की मैदान के बहुत वधिया जफे की कोशिश है। भाव तेज तरार खिलाड़ी छाला मारता होया जसे सिद्धू दिवंग पाने का वादा करता होया। सरदार सुखबीर सिंह जी बादल कबड्डी ਲਈ ਦੇਵਤਾ ਬਣ ਕੇ ਆਏ। ਆਪਣੀ ਰਹਿਨਮਾਈ ਹੇਠ 4 ਵਿਸ਼ਵ ਕਬੱਡੀ ਕੱਪ ਕਰਾਏ। ਵਿਦੇਸ਼ੀ ਟੀਮਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਭਾਰਤ ਖੇਡਣ ਦਾ ਸੱਦਾ। ਛਿੰਦੇ ਹਰ ਇੱਕ ਮੁਲਕ ਖੇਡਦਾ ਕੀ ਛੋਟਾ ਕੀ ਵੱਡਾ। ਲਓ ਇਸ ਸਮੇਂ ਗੁਰਮੀਤ ਸਿੰਘ ਛੋਟਾ ਖਿਡਾਰੀ ਹੈ ਵੱਡੀ ਖੇਡ ਹੈ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੇਡ ਵੱਡੀ ਹੈ ਪਰ ਅਰਸ਼ਦ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ ਡੱਕ ਲੈਣ ਦੀ। ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਗੁਰਮੀਤ ਔਰ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਅਰਸ਼ਦ ਮਹਿਮੂਦ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਟੀਮ ਦਾ ਖਿਡਾਰੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ। ਕਦੇ ਸੱਜੇ ਖੱਬੇ ਲੱਭੀ ਭਾਜ ਬੱਲੇ ਬੱਲੇ ਉੱਖੜਦੇ ਹੋਏ ਦੇਖਦੇ ਵੀ ਪੈਰ ਇਧਰ ਪਾਸੇ ਛਾਲਾ ਮਾਰਦਾ ਹੋਇਆ ਨੌਜਵਾਨ एक होर नंबर का जो है वाधा करता हुआ अपनी टीम के वास्ते। देख लो मैदान च जवानी शूक दी उड्डन खटोले बन भजन छपटा से डौलिया से मच्छिया के खून च तूफान है। हुंदियां ने गल्लां पैण घुगियां भी पट्टां ते खाधियां खुराकां च कामे आ गई कराई जाण बल्ले बल्ले लखां दे इकट्ठां दे सोना चांदी हर शे मिले बोल बच्चोणियां मिलदे ना कौडी वाले हीरे मुलाटां दे। लो हीरे ने डॉक्टर चहल साहब अज मैच खेडिया जा रहा थोड़ी लीड इंडिया की टीम जी है वो 3 नंबर की बढ़त बना रही है। अपने आप में संभलिया जा तालमेल की घाट सी सानू ये बारे जरूर जानकारी दिओ साडे दर्शकों नू। बिल्कुल बहुत ही फसवां मुकाबला। दुला एक बार फिर रेड ते है। दुला जिसने पिछली बार डबल रेड करके पॉइंट जिहड़ा गवा दिता सी और उधरों पुश करन दा जतन किया गया। एक होर अंक जोड़दा होया दुला दुले दा इस मैच दे विच जनाब मीरा मोहम्मद शहबाज शरीफ वजीर आला लेंदे पंजाब पाकिस्तान तारियां मारिया जा रही ने। साडे अज दे मुख मेहमान ने इस्तकबाल सरदार प्रकाश सिंह जी बादल मुख्यमंत्री पंजाब और डिप्टी मुख्यमंत्री सरदार सुखबीर सिंह जी बादल जी अपने वालों विशेष तौर पर इस्तकबाल। लो पंजाब की सरजमीन मैदान में भी देखते भी बहुत वधिया। बलवीर सिंह पाला कोशिश कर रहा है डकण की वाधा। पाले ने एक होर अंक है जिहड़ा खिडारी नूं पुश करके आउट करके नचदा टपदा पाला। भारत के 38/6 जफा इस मैच का हुण तक समुचे मैच के जिहड़े रेडर के विचों है वो दुला लीड कर रहा है 14 रेडा तो 13 अंक हासिल करके और 6 जफे ला के बलवीर पाला 11 के 6 अंक उधर रेड पई हुई। लो गुरमीत सिंह मैदान में देख रहे हैं गुरमीत सिंह नौजवान जो है रेड पाने के वास्ते फिर बदा होया आगे बढ़ के और दूसरे पासे विकास गुजर डकलन की पूरी कोशिश करता हुआ 33-38 का अंकड़ा है और विकास गुजर कोशिश करता हुआ और एक पासे गुरमीत सिंह सज्जे खब्बे देख रहे भी लंबी भाज नौजवान की लंबी रेस फैसला देखेंगे मेरे पास की होगा। पंजाब की सरजमीन पंजाबियों की महबूब खेड कबड्डी सलाम है हिंदुस्तान आने वालों चले जाओगे खुशियां चार चन्न ला के जान तो पहला एक फेरा पायो अजमेर शरीफ श्री हरिमंदर साहब जाके शाहजहान ने जिन्हों स्वर्ग आख्या सी ओ कश्मीर उड़ीकदा थोनू बाहां फैला के अजूबा दुनिया का ताजमहल इत्थे देखियो दिल दे फ्रेम विच फोटो नू जड़ा के शिंगार पंजाब भी है नग मुंदरी का देखियो इत्थों दा सरों दा साग मक्की दी रोटी खा के। लाओ पंजाब दी सरजमीन पाकिस्तान दे 34 ने इंडिया दे 39 नंबर हो चुके ने। आपां देख रहे मैदान दे विच 34-39 दा अंकड़ा है सो तालमेल बनया होया इधरे पासे कबड्डी दे प्रेमी बहुत वड्डी तादाद दे विच चढ़ते पंजाब के मुख्यमंत्री सरदार प्रकाश सिंह जी बादल जी उन्होंने तस्वीर है और लेंदे पंजाब पाकिस्तान के मुख्यमंत्री जनाब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ जी उन्होंने तस्वीर है। कबड्डी के नाल प्यार है और मैदान में देखते भी बहुत बड़ा हजूम है। गुरु नानक स्टेडियम लुधियाना फाइनल मुकाबला चौथा पल्स वर्ल्ड कप कबड्डी पंजाब 2013 बहुत जल्द मैच की शुरुआत जो है वो मैदान के अंदर होगी। पंजाबियों की महबूब खेड कबड्डी के बड़े रोचक मुकाबले ने बहुत दिलचस्प मुकाबले इस मैदान के जो है वह आप विशेष तौर पर देख रहे हैं। पंजाबियों की महबूब खेड कबड्डी कबड्डी का केंद्र भी अलाप छिड़िया होया सो दुनिया के कोने कोने में पंजाबियों की महबूब खेड प्रफुल्लित हुई। जनाब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ लेंदे पंजाब पाकिस्तान के मुख्यमंत्री वजीर आला और साढ़े चढ़ते पंजाब के कबड्डी के मसीहा डिप्टी वजीर आला डिप्टी मुख्यमंत्री सरदार सुखबीर सिंह जी बादल और अगली कबड्डी मैदान में देखते भी बलवीर सिंह दुल्ले की पई हुई।
15वीं रेड से बलवीर सिंह दुल्ला बहुत ही शानदार खिलाड़ी, सिर्फ एक अंक हजे तक किसने गवाया। पाकिस्तानी टीम से हमला करता होया लत्तां तो मतलूब ने फड़न की कोशिश की, लेकिन दूसरे पासे दुल्ला बड़ा चुस्त फुर्तीला खिलाड़ी, भारत का यह दूसरा दुल्ला जिहड़ा विश्व कप दे विच खेड रहा है। इस तो पहला दुल्ला सुरखपुरिया खेड़िया और एक होर अंक उच्ची छाल दर्शाती है, जित दे निशान दर्शाता होया दुल्ला। दुल्ले की शानदार कारगुजारी जिहड़ी भारतीय जित दे विच वड्डी सहाई हो सकती है। भारत 40 पाकिस्तान 34, 6 अंकों की मजबूत बढ़त। पिछले मिनटों के मैच है जिहड़ा दाखिल हो चुके हैगा, इस वेले मैच में कुछ भी भावें हो सकता है, पर जिहड़ी भारत की स्थिति है जे मजबूत है। दूसरे पासे रेड से और रेड से पाकिस्तानी तावी हमला बोलता होया अपील करता होया डबल टच की, तो जिहड़ा अंक है वह पाकिस्तान के खाते के जुड़ता होया। पाकिस्तान दे जिहड़े भारत के अंक ने 40 अते पाकिस्तान दे 35 35 40 का अंकड़ा है। दूसरे अवधि खेड है, मैदान लवप्रीत नीने की रेड है बई हुई कबड्डी समय मैदान में देखते भी नौजवान लवप्रीत सिंह नीना हल्के जिहा चुका हुआ कबड्डी पाउण दे वास्ते, कौन नौजवान फिर जफा लाने की कोशिश करेगा। समा बलवान है और कबड्डी महान होगी दुनिया के बड़े माण वाली गल कबड्डी के वास्ते। लवप्रीत सिंह भजया जाता है, हाकी क्रिकेट कुश्तियों देखो रिश्ते पाक के नाल प्रतक होए, दिलों में मुहब्बत जाग उठी। इंडिया में जब कबड्डी के कप होए साडे नाल खिलाड़ी पाकिस्तान वाले कट्ठे भाइयों वांग हस हस होए, हदां सरहदां के सगड़े झगड़े खत्म करने सुपने देखियो जदों ये सच होए राज रेहड़ी दीदार दे करन दे लई। जब भारी ग्राउंडां दे विच कट होए लाओ बलवीर सिंह बाला कोशिश करता हुआ डकण की मैदान हुई पई बल्ले बल्ले मारूफ अली की पई हुई रेड के उपर, हुण देखदे वी कमाल हुंदा होया। पॉइंट पाकिस्तान के हिस्से जुड़ता हुआ, पाकिस्तान 36 और इंडिया के 41 नंबर ने। आप स्टार्टिंग दे विच डॉक्टर चहल साहब आख्या भी कुछ भी नहीं किया जा सकता सीगा, पर इंडिया की टीम हुण लीड रह रही है, सो की पक्ष तुहानू नजर आ रहा? उधर दुल्ला एक बार फिर रेड से बड़ा ही खूबसूरत जिहड़ा नज़ारा है गुरु नानक स्टेडियम लुधियाना का, चौथा वर्ल्ड वर्ल्ड कप का फाइनल मुकाबला। दुल्ला फिर हाथ ला के अपील करता होया दो खिलाड़ियों के, अंपायर के इशारे का इंतजार रहेगा कि अंक किस खाते जाता है। इस तरह दुल्ले ने अपनी 16वीं रेड से एक होर अंक जोड़िया अरे भारत के खाते जुड़ता होया, भारत के 42 पाकिस्तान के 36। प्रीत ट्रैक्टर वाल भी इस खिलाड़ी की दौड़ है जी सब तो अगे, 16 रेडा चो 15 अंक हासिल किए ने नौजवान दुल्ले ने, अते दूसरे पासे 6 जफ्फे ला के इस मैच के विचों लीड कर रहा है बलवीर सिंह पाला। बहुत ही खूबसूरत मैच श्री गुरु नानक स्टेडियम लुधियाना दे विच, जिथे बड़ी खुशी की गल है। उधर रीप्ले की मंग की गई क्योंकि दुल्ले ने डबल टच की अपील की सी, ते अंपायर के इशारे का इंतजार रहेगा, ज्योरी वालों देखा जा रहा है कि अंक किस खाते में जुड़ता है। दुल्ले ने एक खिलाड़ी को टच करने की कोशिश की सी, ते दूसरे खिलाड़ी ने फड़न की कोशिश की सी, ते देखे ज्योरी का फैसला होगा कि यह अंक किस खाते के जुड़ता है। बड़ा ही दिलकश जिस फाइनल की पिछले 4 सालों तो दर्शकों को इंतजार से, चौथे वर्ल्ड कप के फाइनल अजिहा जिहड़ा दिलकश मुकाबला है अज देखण नूं मिल रहा है। दोनों पंजाब और दुनिया के बैठे खेड प्रेमी इस मेले जिहड़ा बहुत ही फसमां दिलकश मुकाबला है इहदा आनंद माणदे होए। दूसरी वाटर ब्रेक तक मैच का बिल्कुल नहीं पता लग्या सी कि जिहड़ा मुकाबला है ये किस पक्ष के विच जाएगा। एक बार फिर रीप्ले दिखाया जा रहा है, इंतजार कर रहे ने दर्शक भी खिडारी भी कि जिहड़ा अंक है वह दुल्ले के हक में जाता है, भारत के हक में जाता है या पाकिस्तान के हक में जाता है। अंपायरां दे जिहड़ा फैसले का ज्यूरी के फैसले की उड़ीक हो रही है। बड़ा ही फसवां मुकाबला, 41 के मुकाबले 36 अंकों नाल भारत अगे है, 5 अंकों की लीड है। मैच समाप्त होने दे विच कुछ ही जिहड़े मिनट बाकी ने, ते दर्शकों दीआं ताड़ियां और दर्शकों की बेसबरी नाल हो रही उड़ीक कि इस मैच का। उधर भारतीय कोच हरप्रीत बाबा अते हरवंत सिंह अते बलवीर बिट्टू खिडारियों नूं गुरदीप सिंह खिडारियों नूं हदायतां दिंदे होए कि जिहड़ा रैफरल का टाइम है उहदा फायदा उठाउंदे होए अंक दा इशारे दा। आपां रीप्ले जो है वह देख रहे हैं मैदान दे विच, एक पासे इंडिया और दूसरे पासे पाकिस्तान है। पाकिस्तान की टीम के कोच ने गुलाम अब्बास भट्ट, असिस्टेंट कोच ने चौधरी मोहम्मद हुसैन गुजर, मैनेजर विकास अकबर और इंडिया की टीम की कमान हरप्रीत बाबा और हरबंस सिंह, बलवीर बिट्टू, गुरदीप सिंह जी मल्ली। लाओ आप मैदान में देखते हैं भी बहुत जल्द इस मुकाबले की शुरुआत जो है, जेडे बेस्ट आने उन्होंने प्रीत कमांस वालों प्रीत ट्रैक्टर वालों एक एक ट्रैक्टर दिता जाएगा। लाओ इधर पास कबड्डी पाने के वास्ते नौजवान मोहम्मद शफीक चिश्ती रेड पाँदा होया और प्यारे जे अंदाज नाल पई हुई कबड्डी के उपर देखा भी कौन जफा लावेगा। इंडिया की टीम का खिलाड़ी रेड पाने के वास्ते आ देखते हैं अगे बढ़ के गुरप्रीत सिंह गोपी कोशिश करता हुआ, मोहम्मद शफीक चिश्ती मारता हुआ छाला, यह नौजवान जो है नंबर का वाधा करता हुआ अपनी टीम के वास्ते एक होर पॉइंट
अज देखो इस मैदान के चढ़ते तो चढ़ते शेर टकराने ने, कई ने गिटे खिंचने, कई ने जफे लाने ने, कई गुड़ तो लाने जिंदे, कई ने दे रेडर हाथ ना आने ने, फाइनल पता लग जूगा प्रगट कि ना अपने वतन के झंडे लहराने ने। लाओ मैदान लवप्रीत नीने की पई हुई कबड्डी के उपर दूसरे पास बहुत वधिया मोहसिन देख लें भी कोशिश मोहसिन बाला कोशिश करता हो फड़न की बगलों भरिया गई ने और नीना पूरी कोशिश करता हो पूरा जोर लगा हो पूरी जोर अजमाई हो रही दो खिलाड़ियों के दरम्यान एक पासे नीना और दूसरे पासे मोहसिन बाला बहुत वधिया पॉइंट इंडिया के हिस्से जुड़ता है ताड़ियां बजी हुई हैं इस समय इन खिलाड़ियों के वास्ते और मोहम्मद रमजान जानी सुनियारा जो बेसिकली जाफी है पर अज देखेंगे भी मैदान के अंदर तीसरी कबड्डी पा रहा है मोहम्मद रमजान जानी सुनियारा जो जाफी है अज रेडर बने हुआ मैदान के अंदर आप देखने भी पई हुई रेड खिलाड़ी की और दूसरे पास खुशदीप सिंह डकलन की पूरी कोशिश करता हुआ मैदान दिन बहुत वधिया जफे की कोशिश चलती हुई देखने भी शानदार अंदाज चलता हुआ मुकाबला है लाओ इधर पास खुशदीप सिंह बहुत वधिया नंबर का वाधा करता हुआ अपनी टीम के वास्ते सो भारतीय टीम ने बढ़त बनाई हुई पाकिस्तान 37 भारत की टीम के 45 नंबर ने बढ़त का की कारण डॉक्टर सुखदर्शन चहल जी बिल्कुल मैच है जिहड़ा बड़ा रोचक स्थिति दे विच है दर्शकों का ठाठा मारदा कट आनंद माण रहा मैच का जिस तरह के पहला ही अंदाजा सी जिहड़ा भारतीय टीम है वह सिर्फ फर्क है तजर्बे का भारतीय खिलाड़ियों नू विदेशों देशों खेडण दे बड़े मौके मिलते हैं साडे मानयोग मुख्यमंत्री पंजाब सरदार प्रकाश सिंह जी बादल उधर नेंदे पंजाब के मुख्यमंत्री जनाब शहबाज शरीफ जी और भारतीय पंजाब के मुख्यमंत्री सरदार सुखबीर सिंह जी बादल इन्हां मैचों का इस मुकाबले का आनंद माणते हुए ये शख्सियत ने जिन्हां दे रोम रोम दे विच कबड्डी प्रति प्यार दौड़ रहा है जिन्हां दी बदौलत अज कबड्डी पिंडां चों निकलदी हुई शहरां चों हुंदी हुई सत्त समुंदर पार कर गई है वह दिन दूर नहीं कि जदों अमरीका की धरती से जदों आस्ट्रेलिया की धरती से जदों पाकिस्तान की धरती से अजिहे विश्व कप अजिहियां यूरोपीन चैंपियनशिपा एशियन चैंपियनशिपा देखण नूं मिलणगियां जुगां जुगां तों करन पंजाबी प्यार कबड्डी नूं ये कबड्डी का टाइटल गीत बन चुके हैं इन्हां विश्व कपां का दर्शकों का जोर जिहड़ा जोश अते होश देखण वाला है दर्शकों का ठाठा मारदा कट अड़ीक दे विच कि किस वेले आखिरी बिसल वजदी है तो भारतीय टीम की वर्त है जिहड़ी कायम रहिंदी है बड़ा ही खूबसूरत मंजर गुरु नानक देव स्टेडियम लुधियाणा दे विच जिथे बहुत सारिया शख्सियतां महान मैच का आनंद माण रही ने मेरे साथी मखण अली जी बहुत ही रोचक मुकाबला पंजाब विच बिजली दी कोई थोड़ ना साहब प्रकाश सिंह जी बादल मुख्यमंत्री पंजाब ते सरदार सुखबीर सिंह जी बादल उप मुख्यमंत्री पंजाब जी का धन्यवाद किया जा रहा है साढ़े अज के मुख्य मेहमान जनाब मियां मुहम्मद शहबाज शरीफ वजीर आला लहिंदा पंजाब पाकिस्तान चढ़दा पंजाब इंडिया के वजीर आला मुख्यमंत्री सरदार प्रकाश सिंह जी बादल जो साढ़े देश हिंदुस्तान के दरवेश सियासतदान ने और पंजाब की रूह ने और उन्होंने नाल साडी सत्कार जो शख्सियत सूबे की तरक्की दूर अंदेशी ते अगां वधू सोच दे मालक पंजाब नूं तरक्की याफ्ता बनाउण वाले कबड्डी दे मसीहा सरदार सुखबीर सिंह जी बादल उप मुख्यमंत्री पंजाब लाओ इंडिया दे नंबर 44 पाकिस्तान दे नंबर जो है वो 38 ने और मैदान दे विच खेडा जा रहा मुकाबला दोवें टीमां दे दरम्यान बल्ले बल्ले हुई पई दुआवां ते अरदासां जद इकट्ठियां ने होणियां वागे वाली सरहद लोकी भुल जाणगे जदों इको मां दे पुत गल वकड़ियां पाउणगे भाइयां ताई भाई मिले सीने फुल जाणगे अखां विच अखां पा के गल्लां जद होणियां तेर मेर वाले दीवे हो गुल जाणगे हिंद पाक यारी कायम रहे शिंगार चन्न तारा ते तिरंगा कट्ठे झुल जाणगे लाओ इधर पासे मंगत सिंह बल्ले बल्ले बहुत वधिया नौजवान कोशिश करदा पर ताहिर बहुत वधिया खालिद महर नौजवान हसदा नचदा टपदा पॉइंट दा वाधा करदा होया पाकिस्तान दे 39 नंबर ने और इंडिया दे 45 नंबर ने अगली कबड्डी पाउण दे वास्ते गुरमीत सिंह नौजवान जो है मैदान दे विच वधदा होया बहुत शानदार अंदाज दे विच पई होई कबड्डी और मोहसिन बाला कोशिश करता हुआ बहुत वधिया जे फलाउण दी मैदान दे विच एक पासे गुरमीत सिंह लाओ भज्जा जांदा इशारा करता हुआ माण है कीती हुई मेहनत उपर माण करना चाहिए बिंदर सिद्धौल इशारा करता हुआ कि नंबर रेडर के हिस्से में जुड़ता हुआ मैदान के अंदर बहुत वड्डा हजूम है कबड्डी के प्रेमियों का लाओ अगली कबड्डी मुहम्मद रमजान जानी सुनियारा जाफी हुण रेडर बनया हुआ मैदान के पई हुई कबड्डी इस नौजवान की मुहम्मद रमजान जानी सुनियारा चल साहब कई बार जाफिया कबड्डिया पाउणियां पैंदियां है सो की कारण है इस चीज का बिल्कुल सामने जोरदार बलवीर पाला एक होर जफा इसका सत्तवां जफा होगा जेकर इस कारगर रूप के लगा देगा जानी सुनियारे जफ्फिया पै गई ने और अंपायर का इशारा और अशरफ के हुटर का इशारा कि जोड़ा अंक है
बलबीर पाले के हक में और हिंदुस्तान के हक में भारत के जोड़े अंक ने वो 47 और पाकिस्तान के 39 बड़ा ही दिलकश मुकाबला अज श्री गुरु नानक स्टेडियम लुधियाना विखे देखने को मिल रहा है। और दुल्ला एक बार फिर रेड से दुल्ला पाकिस्तान से पाकिस्तानी पंजाबी ते भारतीय पंजाब का सांझा हीरो दुल्ला सी वही दुल्ले की याद दिलाता होया दुल्ला सामने विकास गुजर के नाल टक्कर हुई है। दुल्ला एक होर जेतू रेड पाता होया दुल्ला बलवीर देखते हैं भी बलजीत सिंह बगे उन्होंने चेता खिलाड़ी नौजवान इशारा करता हुआ इसके ही इधर पास कबड्डी के प्रेमी बहुत बड़ी तादाद के नौजवान इस समय हाथ ला के और रुमाल हाथों के फड़े हुए इंडिया वन द मैच इंडिया जिंदाबाद कबड्डी जिंदाबाद पंजाब जिंदाबाद लाओ तिरंगा झंडा देखते हैं भी मैदान के जो है हाथों के पकड़ा हुआ और खिलाड़ियों के खुशी साझी की जा रही है। और इस समय नौजवान नचते हुए उछलते हुए हवा के देखते हैं झूमते हुए तिरंगा झंडा जो है हाथों के पकड़ा हुआ बहुत दिलकश अंदाज इंडिया वन द मैच और बहुत ही सत्कारयोग मिया जनाब शहबाज शरीफ जी ने आख्या भी जे तुम जीते तो असं मुबारक देंगे जे असी जित गए तुम मुबारकबाद दो लाओ पाकिस्तान के 39 नंबर इंडिया के 48 नंबर पाकिस्तान 39 इंडिया 48 नंबर रहे ने सो मुबारकबाद जो है।